हाय फ्रेंड्स, नेशनल पीसी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं नाजमुल और आपको याद है वो 13-13 क्या है? वो 13-13 तो 613 इससे पहले हम लोगों ने दिया था। अब मेरे पास है G213। अब 13 में फिर से मत जाना, ये बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। तो इसका हम लोग रिव्यू अनबॉक्सिंग करेंगे। ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है, जिससे पहले भी हम लोगों ने किया था 613, आपको याद है। तो इसका रिव्यू अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है और क्यों खास है इसे, ये भी जानते हैं। सो 13-13 G213। तो इसमें क्या है, ये पहले आपको बता दूं, ये आपका मैकेनिकल कीबोर्ड तो है ही, साथ में इसका पहले वाला वर्जन जो 613 था वो आपका वायरलेस वर्जन था, मगर इसमें है वायर वर्जन। तो वायर वर्जन है तो अनलिमिटेड रिसोर्स ऑफ एनर्जी है, तो इसमें आपका RGB दे दिया गया है। तो फुल कीबोर्ड जो है आपका RGB में चलता है और इसमें 16.8 मिलियन, छोड़िए वो 8 मिलियन में नहीं जाना, 16.8 मिलियन वो उसमें वो टेक्निकल बात है। बात यह है कि आप कोई भी कलर कॉम्बिनेशन बॉस दे सकते हैं इसमें, आप 8GB को कोई भी कलर कॉम्बिनेशन में आपको चला सकते हैं, कोई टेंशन बात नहीं है। तो वो हो गया 8GB। मतलब लुक में बहुत ही खासियत है, बहुत ही एकदम प्रीमियम लुक देता है, बहुत ही छोटा फॉर्म फैक्टर में आता है। तो मतलब ये सबसे ज़्यादा रिकमेंड करूँगा गेमर्स के लिए, क्योंकि ये स्टैंडर्ड कीबोर्ड में जो मतलब स्ट्रोकिंग होता है और उसका जो रिस्पॉन्स टाइम होता है उससे ये 4 टाइम फास्टर है। कंपनी का मतलब दावा करते हैं ये 4 टाइम फास्टर है। हम लोगों ने खेल के देखे हैं गेम वगैरह, बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स होता है, कोई घोस्टिंग नहीं होता है। तो ये स्पेशल टाइप से बनाया गया है ये इस कीबोर्ड को। और इसका जो की स्ट्रोक है आपका, मतलब माइक्रो सेकेंड में, मतलब आपका जो फास्टेस्ट मतलब ये है कम्युनिकेशन है गेमिंग में, कोई भी आपका घोस्टिंग नहीं आएगा। और इसके साथ आपका जो इसका डिज़ाइंस है, लुक्स है, ये तो हम लोग अभी अनबॉक्सिंग करेंगे तो देखेंगे इसके अंदर क्या क्या है क्या क्या नहीं है। तो मेन यही है, मान लीजिए गेमर्स के लिए मेनली है। मतलब नॉर्मल में तो आप तो यूज़ कर ही सकते हैं, नॉर्मल में आप कोई भी मतलब मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ कर सकते हैं, बट खास इसको यूज़ करने का एक ही मतलब ये है, सबसे ज़्यादा मतलब आपको फ़ायदा वो होगा कि गेम अगर आप खेलते हैं तो गेम के लिए बहुत ही सुपर क्वालिटी का है। और नॉर्मली इसको हर काम में यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई टेंशन नहीं है। और चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या है इसका बॉक्स के अंदर, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। बहुत ही सुंदर है देखने में, भारी भी है, उससे तो कम है थोड़ा सा भारी, क्योंकि ये वायर के साथ आता है। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। सो गाइस, G213 जो कि मैं आपको बोल रहा था, देखिए बहुत ही एलिगेंट आपका पैकेजिंग है। पीछे आपको ये सब दिया हुआ है कि 16.8 मिलियन कलर हो सकता है, आपका 4 टाइम फास्टर जो मैं बोल रहा था। ये आपका दिया है कि स्किल लेवल के लिए, डिज़ाइन फॉर गेमर्स फॉर ऑल टाइप ऑफ स्किल लेवल। मतलब आपका कोई भी मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होगा कीबोर्ड को लेके, एकदम बहुत ही अच्छा आप काम कर सकते हैं इसमें। और डेडिकेटेड प्ले बटन, पॉज बटन, ये सब म्यूट बटन तो दिया ही हुआ है। तो चलिए देखते हैं, अभी इसको खोलते हैं और देखते हैं क्या है इसके अंदर। चलिए, ये पैकेजिंग काट लिया हम लोगों ने, इसको खोलते हैं। देखिए बहुत ही सुंदर पैकेजिंग में आया है, ब्लैक है। और ये देखिए केबल, अरे वाह, केबल बहुत अच्छा है ना, सॉफ्ट है, फीलिंग बहुत ही सुंदर है। G लिखा हुआ एकदम लॉजिटेक का, ये आप देख सकते हैं एम्बॉसिंग करके, वाह बहुत ही सुंदर लग रहा है। चलिए इसको निकालते हैं। चलिए, कुछ इसमें कीज दिया हुआ है, अरे एक स्टिकर भी दिया हुआ है G का, ये आप अपना इसमें लगा सकते हैं, CPU में लगा सकते हैं। चलिए, कलर कलेक्शन, ये कुछ मैनुअल्स हो गए, और कुछ है भाई? नहीं, कुछ नहीं है। चलिए इसको साइड करते हैं, अभी कीबोर्ड पे फोकस करते हैं। सो कीबोर्ड ऐसा पैकेजिंग में आएगा आपका, बहुत ही सुंदर। मैं इसको ओपन करता हूँ रैप को दिखाने के लिए आपको, मेन एकदम नज़दीकी से। सो ये आपका देखिए लिखा हुआ है G213, सारा स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है। और ये आपका है दोनों साइड का आपका लेग, जो आपको ये एक्सटेंड करेगा। और ये देखिए आर्म रेस्ट भी दिया गया है, ये बहुत ही सुंदर है, ये बहुत अच्छा लगता है, गेमिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है। और ये देखिए, जैसे कि हम लोग इससे पहले जो वायरलेस वगैरह दिए थे, यहाँ पे ऑन ऑफ था ना वायरलेस करने के, लाइट्स फिट के लिए, तो वो नहीं है, मगर ये पूरा RGB है। इसको पावर ऑफ करते ही आपका ये RGB लाइट ग्लो करेगा। अभी हम लोग पावर ऑफ करके आपको दिखाएंगे। और ये प्ले पॉज बटन वगैरह है। तो ये कीबोर्ड जो है ना, फील जो है बहुत ही अच्छा है। ये लाइट भी ग्लो करता है, यहाँ पे G का लोगो है लॉजिटेक का। और ये बहुत ही फील जो होता है ना, बहुत ही प्रीमियम फील है। ये नॉर्मल कीबोर्ड जैसा फील नहीं है, आप यूज़ करेंगे तो इसको पता चलेगा। चलिए इसको ऑन करते हैं और थोड़ा सा RGB का मजा लेते हैं।
सो व्यूअर्स, अभी हम लोगों ने इसको कनेक्ट कर लिया है सीपीयू के साथ। अभी देखिए इस पे लाइट बहुत ही अच्छी तरह से जल रहा है। ये अभी कंटिन्यूअस मोड पे जल रहा है, मगर इसमें जैसे कि इसका जो ऐप है, वो जी सिंक का जो ऐप है, उसको आप डाउनलोड करके उसमें सारा इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। बट एक चीज मैंने गौर किया है, आप लोग भी देख सकते हैं, जो मतलब जो लोएस्ट क्वालिटी का, मतलब आपका इकोनॉमिक क्वालिटी का जो मतलब आरजीबी होता है ना, उसमें क्या होता है, वो थोड़ा सा इलेक्ट्रिसिटी दुकान की तरह लगता है यार। बहुत लाइट इधर उधर बिखरा पड़ता है, इधर से उधर, मतलब लगता है कि मतलब इलेक्ट्रिसिटी का दुकान खोल के बैठा है। वो ऐसा नहीं है, इसमें जितना मतलब जितना तक चाहिए उतना ही है। देखिए कितना सोबर लग रहा है, सिर्फ आपको डेडिकेटेड की जितना जलना चाहिए उतना ही जल रहा है। आपको देख के लगेगा जैसे कि मैं अभी थोड़ा सा लाइट ग्लो कर मतलब लो करके दिखा रहा हूँ। देखिए आपको कीपैड मतलब एकदम बहुत ही आसानी से नजर में आ रहा है। देखिए कौन सा किया है, कौन सा कीपैड है। और आपको लाइट ऑफ करना है तो लाइट यहाँ से ऑफ भी कर सकते हैं। लाइट ऑफ करने के बाद भी आपको दिखाई दे रहा होगा। देखिए नॉर्मली क्या होता है आरजीबी कीबोर्ड में, मतलब जो प्रॉब्लम ये होता है कि आप लाइट ऑफ करने के बाद ना वो दिखाई नहीं देता, और कुछ मतलब कोई भी की मतलब कहाँ पे क्या है कुछ दिखाई नहीं देता। मगर इसमें देखिए बहुत ही आसानी से मतलब दिख रहा है। कितना लो लाइट में करके दिखा रहा हूँ, फिर भी बहुत आसानी से दिख रहा है। अभी मैं फिर से इसको ऑन कर लेता हूँ, और देखिए मैं जो बता रहा था ना, यहाँ पे जो लोगो है लॉजिटेक का, वो लोगो भी देखिए आरजीबी के साथ सिंक है। सो कुल मिला के बहुत ही सुंदर और मतलब एक सुपर एक प्रोफेशनल लुक दे रहा है। गेमियर्स के साथ एक प्रोफेशनल लुक, वाह क्या कॉम्बिनेशन है। सो व्यूअर्स, वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा आपको, तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए। और कोई भी आपको डिटेल्स जानना है इस प्रोडक्ट के बारे में, तो नीचे दिए हुए लिंक पे जाइए। आपको कोई भी सुझाव वगैरह देना है, कुछ भी आपको जानना है और एक्स्ट्रा के, तो कमेंट्स पे ज़रूर लिखिए।